अस्सलामुअलैकुम एंड हेलो टू एवरीवन। उम्मीद है आप सब लोग खुश होंगे, खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में आबाद होंगे। आज मैंने बनाई है मसाला चाय। ये सर्दियों के लिहाज से बेइंतहा मुफीद चाय है। ये खांसी को बहुत ज़्यादा आराम पहुँचेगी। मुझे पिछले दिनों जनी बहुत शदीद नज़र ज़ुकाम रहा है, तो मैं इसमें यही पीती रही हूँ। इसने मेरी खांसी को भी आराम पहुँचाया है और ये बॉडी को भी अंदर तक जो है ना वार्म रखती है। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को आज की रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। आप इसको ज़रूर लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। अब चलते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स की तरफ। सबसे पहले मैंने चाय की पत्ती ली है। आप लोग कोई सी भी चाय की पत्ती ले सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा मैंने गरम मसाला लिया है। मैंने एक छोटे साइज़ की जो है ना बड़ी इलायची ली है। 1 कप में छोटे साइज़ की इलायची जो है ना सही रहेगी, ज़्यादा डालेंगे तो बहुत तेज़ हो जाएगी। इसके अलावा मैंने 2 सब्ज़ इलायची ली है। इसके अलावा मैंने इतने साइज़ की जो है ना सिनेमन स्टिक्स ली है, आप लोग देख सकते हैं। और इसके अलावा मैंने 3 अदद जो है ना काली गोल मिर्चें ली हैं। इसमें तेज़ी होती है तो आप लोग अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और मैंने 2 लौंगे लिए हैं, ठीक है। इसके अलावा मैंने गुड़ लिया है। आप लोगों ने पुराना गुड़ नहीं लेना है, ठीक है ना। इसके अलावा मैंने पानी लिया है, पूरा 1 कप लूँगी मैं। और मैंने दूध लिया है, ये मैं अपने हिसाब से डालूँगी, आप लोग भी अपने हिसाब से डाल सकते हैं। इसके अलावा मैंने अदरक लिया है, 1 इंच का टुकड़ा लेना है हमने, ठीक है। ये सब चीज़ें जाएंगी इसके अंदर, आप लोग देख सकते हैं। अब इन तमाम चीज़ों को जो है ना मैं इसमें डाल के कूट लूँगी अच्छे तरीके से। इसको जो है ना पाउडर फॉर्म में बनाना है। अगर आप लोग चाहें तो आप लोग ज़्यादा क्वांटिटी में जो है ना ये मसाला बना के रख सकते हैं चाय का, ठीक है। इसको मैं अच्छी तरीके से इसको मैं कूटूँगी, पीसूँगी इसके अंदर अच्छे तरीके से। इसको पीसना है, बिल्कुल बारीक कर दूंगी मैं। और जो छिलके हैं वो भी आप लोग नहीं निकालेंगे, वो भी इसमें ही रहेंगे, चाय के अंदर डालेंगे वो भी हम साथ साथ, आप लोग देख सकते हैं। अब मैं इसको निकाल रही हूँ। अब मैं अदरक पीसूँगी इसके अंदर, ये आप लोग देख सकते हैं कितना बारीक मैंने पीसा है, ठीक है। अब इसमें मैं अदरक डालूँगी, इसको भी मैं अच्छी तरीके से जो है ना पीस लूँगी। साबुत डालने से जो नहीं हमें वो मज़ा नहीं आएगा चाय में, जो नहीं सारा जो मसाला है ना वो इन्फ्यूज़ नहीं होगा। उसके लिए हमको इसको पीसना पड़ेगा अच्छी तरीके से, ताकि सारा जो मसाला है ना वो चाय में इन्फ्यूज़ हो जाए। तो आप लोग देख सकते हैं कि मैंने हर चीज़ पीस ली है। अब मैंने एक देगची ली है, इसको चूल्हे पे रखा है मैंने। अब इसमें मैं 1 कप पानी डालूँगी, ठीक है। इस पानी को मैं बॉयल आने दूँगी। लो फ्लेम पे जो है ना मैं ये सारा काम करूँगी। हाई फ्लेम पे करेंगे तो पानी सूख जाएगा, ठीक है। इसमें मैं बॉयल आने दूँगी। जब इसमें हल्के हल्के बबल्स बनने लगेंगे तो फिर मैं अदरक डाल दूँगी, पिसी हुई अदरक जो मैंने पीसी थी वो मैं डाल दूँगी इसके अंदर। मैंने 1 इंच का जो है टुकड़ा लिया है, 1 इंच का टुकड़ा लिया है मैंने। बहुत ज़्यादा डालेंगे तो उसमें भी बहुत जो नहीं तेज़ी आ जाती है, मिर्चें जैसी लगने लग जाती हैं चाय में ना, ठीक है। तो मैंने 1 इंच का टुकड़ा लिया है। अब इसमें भी हल्के हल्के बबल्स बनने लगेंगे, तब मैं अपनी दूसरी चीज़ें डालूँगी। आप लोग देख सकते हैं कि इसमें बबल्स बनना स्टार्ट हो गए हैं, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा जो है ना बेनिफिशियल टी है। ये सर्दियों में तो बहुत ज़्यादा अच्छी है ये। अगर जिसको कहवा नहीं पसंद तो वो इस तरह से भी चाय बना के पी सकता है, वरना आप लोग जो नहीं दूध को स्किप कर सकते हैं, आप लोग कहवा बना लें इस मसाले का, ठीक है। अब इसके अंदर मैं डालूँगी पिसा हुआ मसाला, आप लोग देख सकते हैं। चमचा चलाऊँगी ताकि अच्छी तरह से मसाला मिक्स हो जाए पानी में। जिस किसी को भी खांसी है और जो है ना गले में जैसे खिचके जैसे होती है, वो भी ये चाय बना के पी सकते हैं, ठीक है। अब आप लोग देख सकते हैं कि इसमें भी बॉयल आने लग गया है, हल्का हल्का बॉयल आना स्टार्ट हुआ है। ये देख सकते हैं आप लोग, बॉयल आ गया है। अब इसके अंदर मैं डालूँगी 1 टीस्पून चाय की पत्ती। अच्छी तरीके से बॉयल आ चुका है इसके अंदर। ये आप लोग देख सकते हैं कि मैंने 1 चमचा जो है ना चाय की पत्ती डाली है। अगर आप लोग स्ट्रॉन्ग पीते हैं तो आप लोग 1 1/2 भी डाल सकते हैं, ठीक है।
अब इसमें मैं साथ साथ डाल दूँगी गुड़। आप लोग देख सकते हैं कि इसमें बॉयल आ गया है। अब इसके अंदर मैं गुड़ डालूँगी। आप लोग प्लीज़ जो है ना पुराना गुड़ को अवॉइड कीजिएगा। पुराना जो गुड़ है ना वो नहीं डालिएगा, वरना जो है चाय जो है ना इससे फट जाएगी हमारी। अब मैं गुड़ को जो है ना इसमें मेल्ट करूँगी। जब तक गुड़ मेल्ट हो रहा है उसमें जो नहीं चाय का कलर भी आ जाएगा। अब आप लोग देख सकते हैं कि गुड़ जो है ना वो भी मेल्ट हो गया है और चाय का हमारा कलर भी आ चुका है। अब इसके अंदर मैं दूध शामिल करूँगी। ये आप लोग देख सकते हैं इसमें भी अच्छी तरह से बॉयल आ गया है। अब इसमें मैं दूध शामिल कर रही हूँ। जितना आपको दूध चाहिए आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, ठीक है। अच्छी तरीके से जो है ना मैं दूध को इसमें मिक्स करती रहूँगी, ठीक है। अच्छी तरीके से पकाना है। बहुत सारे लोग जो है ना बहुत ज़्यादा चाय को पकाते हैं। मैं ज़्यादा नहीं पकाती, मैं 1-2 बॉयल आने के बाद चूल्हा बंद कर देती हूँ, ठीक है। आप लोग चाहें तो आप लोग चीनी भी ले सकते हैं, मैंने गुड़ लिया है। गुड़ लेंगे तो उससे भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं इसके। आपको ये अंदर तक वार्म रखता है, ठीक है जी। हमारी चाय एकदम रेडी हो चुकी है। अब इसको मैं कप में निकाल दूंगी। ठीक है, हमारी चाय बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब मैं इसको कप में निकाल दूंगी। थोड़ा सा चाय हमारी मैसी हो गई है क्योंकि मैंने चाह रही थी कि थोड़ी सी झाग बन जाए इसके अंदर, तो आप लोग देख सकते हैं। अब जो ये मैंने मैस किया है मैं इसको साफ़ कर दूंगी। हमारी मसाला चाय बिल्कुल रेडी हो चुकी है। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को आज की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी और आप लोग इसको ज़रूर लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा जिन जिन लोगों ने मेरा अपना चैनल अपना सब्सक्राइब नहीं किया। और आप लोग मुझे इंस्टा भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ मेरी आईडी आ रही है। नेक्स्ट वीडियो के लिए अल्लाह हाफ़िज़।